তেইশে সেপ্টেম্বর থেকে রাজ্যে পাঁচ দিনের নর্থ ইস্ট এনএসএস ফেস্টিভ্যাল শুরু হয়েছে মঙ্গলবার এর আনুষ্ঠানিক উদ্বোধন হয় এই উপলক্ষে আগরতলা টাউন হলে এক অনুষ্ঠানের আয়োজন করা হয় এই অনুষ্ঠানে প্রধান অতিথি হিসেবে উপস্থিত ছিলেন রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী অধ্যাপক ডক্টর মানিক সাহা ক্রীড়া ও যুবকল্যাণ দপ্তরের মন্ত্রী টিঙ্কু রায় সহ অন্যান্যরা এই অনুষ্ঠানে বক্তব্য রাখতে গিয়ে উত্তর পূর্বাঞ্চলের সার্বিক উন্নয়নে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বাধীন কেন্দ্রীয় সরকারের ভূমিকার কথা তুলে ধরেন মুখ্যমন্ত্রী ये हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट है कौन देश के लिए चाहते हैं देश को आगे हमको हम हुं जानते हैं पहले पाकिस्तान से हमारा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स या पैरा मिलिट्री फोर्स इन लोग का काट के भारत में फेंक देते थे देते थे क्या नहीं यही तो था सिचुएशन पार्लियामेंट में ये लोग टेररिस्ट भेजे थे बॉम्बे में भी टेररिस्ट भेजे थे नॉर्थ ईस्ट में तो बातें मैंने बात ही मत करो और प्रधानमंत्री जी आने के बाद जब तक एक चीज हम लोग को समझ में आना चाहिए कि जब तक शांति नहीं रहेगा पीस नहीं रहेगा डेवलपमेंट कभी भी पॉसिबल नहीं हो इसलिए इसमें ज्यादा एम्फेसाइज किए हैं और उसमें ज्यादा इंपॉर्टेंस दिए हैं जब तक सिक्योरिटी नहीं हो, होगा तब तक देश का भाला कभी नहीं हो सकता इसीलिए उन्होंने क्या किया एयर स्ट्राइक सर्जिकल स्ट्राइक क्या क्या नहीं पहले तो किसी का हिम्मत नहीं था इसीलिए हम लोग को समझ में आना चाहिए कि कौन हम लोग देश को आगे बढ़ा रहे राष्ट्रहित पर वो काम कर रहे हैं